आज पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर पार्श्ववर्ती समुद्र मध्यस्थ वायुमंडल में एक घूर्णिबलय सक्रिय रही। अन्यपक्षे सेप्टेम्बर 3 तारिख बेलू उत्तर बंगोपसागर में आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि होवार संभावना रही। यह प्रभाव में परवर्ती 24 घंटा मध्य एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही। ताहा नहीं संपूर्ण अपडेट जाना ता पूर्व वीडियोटी को लाइक करूँ। जदि आपण मैंने आम चैनल नुआ प्रथम थर पर देखुए एवं ही सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखुँ, जहाँफल पाणीपागर सठिक सूचना आम चैनल माध्यम पाइपर। तेबे लेट नक खबर पर नजर पकाइबा। यह प्रभाव में राज्य में वायु चलन में परिवर्तन संभावना रही। फलस्वरूप आगामी 5 दिन पर्यंत राज्य में कालबैशाखी जनित झड़ वर्षा संभावना रही बेले सेप्टेम्बर 3 तारिख बेलू उत्तर बंगोपसागर में आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि होवार संभावना रही। यार प्रभाव में परवर्ती 48 घंटा मध्य एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही। आगामी 24 घंटा मध्य दक्षिण और पश्चिम ओडिशा रे 22 जिले में कालबैशाखी जनित झड़ वर्षा संभावना रही बोली आज अपराह्न जारी सतर्क सूचना करिछि भुवनेश्वर स्थित आंचलिक केन्द्र। बास यह थिला पाणीपागर लाटेस्ट अपडेट। एहीपरि पाणीपागर सठिक सूचना पाइबा पई आम चैनल सह जोड़ी होई रुहंतु। एबे ही सब्सक्राइब करी ऑल नोटिफिकेशन ऑन करी रखंतु, जहाँ फल पाणीपागर सठिक सूचना आम चैनल माध्यम रे पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट उत्कला टीवी।